بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اجرائے منطق و مناظر کورس میں ایک مرتبہ پھر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج اس کورس کا آخری دن ہے اور آج ہم علم مناظرہ کے قوانین کے بارے میں ان کو مثالوں کے ساتھ بیان کریں گے. علم مناظرہ کورس کیا ہے اس کے بارے میں ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں. علم مناظرہ جیسا کہ فوراً ہی ہمارے جب یہ نام لیا جاتا ہے تو ہمارے ذہن کے اندر یہ بات آتی ہے کہ جناب شاید کچھ افراد ایک طرف بیٹھے ہیں اور دوسرے افراد دوسری طرف بیٹھے ہیں اور پھر دونوں کے منہ سے شعلے نکل رہے ہیں, تو اس کو علم مناظرہ کہتے ہیں. تو یہ بھی علم مناظرہ کی ایک صورت ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ نہیں ہے, لیکن دراصل بات یہ ہے کہ علم مناظرہ یہ بہت وسیع علم ہے اور اس کا جو دائرہ ہے وہ بھی بہت وسیع ہے. اب اس کو یوں سمجھیں کہ اگر کہیں پر یہ صرف علماء کے ساتھ خاص بھی نہیں ہے, ایسا نہیں ہے کہ جناب یہ دینی مدارس میں چونکہ پڑھایا جاتا ہے تو اس وجہ سے یہ علم خاص مدارس کے لیے ہے, ایسا نہیں ہے, بلکہ اس علم کی ہر اس جگہ پر ضرورت پڑتی ہے کہ جہاں پر دو افراد کی رائے مختلف ہوتی ہیں. اب چاہے وہ مدارس کے اندر ہو, چاہے وہ اسکول کالجز کے اندر ہو, چاہے وہ کسی کمپنی کے اندر ہو, چاہے وہ چند افراد جو فیملی کے ہیں وہاں پر گھر کے اندر کسی مسئلے کے اندر ان کا اختلاف ہوتا ہے وہاں پر ہو, تو تب بھی یعنی ہر اس جگہ پر اس کا استعمال ہوگا جہاں پر اختلاف رائے ہوگی اور جہاں پر ہر فریق کے دو جو مختلف فریق ہیں جن کی رائے مختلف ہیں ان میں سے ہر ایک کے پاس جو دلائل موجود ہیں جس کی بنیاد پر وہ کہتا ہے میری بات ٹھیک ہے, تو وہاں پر علم مناظرہ کی ضرورت پڑتی ہے. علم مناظرہ ہے کیا؟ علم مناظرہ دراصل اس کا ایک دوسرا نام بھی ہے, اس سے بھی آپ اس بات کی پہچان کریں گے اور یہ بات آپ کو واضح ہو جائے گی کہ جناب علم المناظرہ کہتے ہیں آداب البحث, کہ گفتگو کرنی کیسے ہے, ڈیبیٹ کرنی کیسے ہے, کن اصولوں کے تحت آپ کس انداز سے بات کریں گے, یہ جو فن ہے یہ جو علم ہے اس کو علم مناظرہ کہتے ہیں. اور اس دور کے اندر جہاں پر اسکول کالجز یونیورسٹیز وغیرہ کے اندر اور دیگر سائنسی ہمارے جو شعبجات ہیں وہاں پر چونکہ اب علم مناظرہ اور علم منطق وہ نہیں پڑھایا جاتا اور پھر وہاں پر ان علوم کے نہ ہونے کی وجہ سے اب استدلال کے اندر بھی پختگی نہیں رہی, اب گفتگو کا طریقہ بھی نہیں رہا, اب ڈیبیٹ کیسے کرنی ہے, بحث کیسے کرنی ہے, کس طرح کون اپنی بات کو کس انداز سے منوانے کے لیے گفتگو کرے, تو یہ جو چیز ہوتی ہے یہ اس وقت تقریباً مفقود ہو چکی ہے. تو یہ جو چیز ہے اس کو آج ہم بیان کریں گے اور اس کو ہم علم مناظرہ بھی کہتے ہیں, اس کو گفتگو کے آداب بھی آپ کہہ سکتے ہیں, آداب گفتگو, وہ علم جس کے اندر آداب گفتگو وہ سکھایا جاتا ہے, اس کے قوانین بیان کیے جاتے ہیں, اس کو علم مناظرہ کہتے ہیں. بنیادی طور پر علم مناظرہ تین چیزیں ہوتی ہیں اور یہ جب بھی کوئی اس طرح کی گفتگو ہوگی وہاں پر تین چیزوں میں سے کوئی نہ کوئی چیز پائی جائے گی. مثال کے طور پر یہ تو ایسا ہوگا کہ دو افراد اس وجہ سے آپس میں بحث کرتے ہیں, کسی بات میں ان کا اختلاف ہو جاتا ہے اور ایک بندہ آپس کے اندر جب وہ بحث کرتے ہیں, ڈیبیٹ کرتے ہیں اور ان کا جو مطمع نظر ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جناب ہم کسی نتیجے پر پہنچیں, تو تین طرح کے افراد مختلف دونوں طرف کے افراد جو ہوتے ہیں وہ تین طرح کے ہوتے ہیں. ایک تو یہ صورتحال ہوتی ہے کہ جناب ایک بندہ ہے وہ کہتا ہے جناب میں نے اپنی بات منوانی ہے دلائل کے ساتھ, اب یہ دو آپس میں اندر بحث کرتے ہیں تو ان میں سے اب ایک بندہ کہتا ہے یار میں نے بات منوانی ہے, میں نے اپنی بات کو اس پہ ٹھونسنا ہے, چاہے کچھ بھی ہو جائے میں ٹھیک ہوں دوسرا بندہ غلط ہے. جہاں پر اس طرح کی صورتحال ہوگی اس کو کہتے ہیں مجادلہ, لڑائی, جھگڑا, کہ اپنی بات منوانی ہے دوسرے کی بات نہیں ماننی. ایک اور چیز ہوتی ہے اس میں آپ نے بعض اوقات دیکھا ہوگا کہ بعض ان مقامات پر ہوتا ہے کہ ایک بندہ ہے
और उसकी जो सोच है वो ये है कि मैं बस अगले बंदे को तंग करूं, तो उसकी सूरत हाल ये बनती है। मसलन वो किसी बात में उनसे इख्तलाफ करता है और कहते हुए, और उसका ये भी नज़रिया नहीं होता कि मैं कोई एक ख़ास नतीजे पर पहुंच जाऊं, एक दुरुस्त सोच तक पहुंच जाऊं, दुरुस्त नतीजे तक पहुंच जाऊं, ये उसकी सोच नहीं होती, बल्कि सिर्फ और सिर्फ उसकी राय के साथ इस वजह से इख्तलाफ कर रहा होता है। इसका मकसूद ये नहीं होता कि जनाब कोई दुरुस्त आइडिया तक, दुरुस्त सोच तक, एक ख़ास पॉइंट तक हम पहुंच जाएं, वो मकसद नहीं होता, और ना ही उसका अपनी कोई राय होती है कि वो उस पर ठोंसे, ऐसा भी नहीं होता। तो इसको हम कहते हैं मुकाबरा, कि ये खास नतीजे पर तक भी नहीं पहुंचना चाहता, ऐसी डिबेट है, और ना ही ये अपनी बात मनवाना चाहता है, ये दोनों सूरतें नहीं हैं। तो ऐसी सूरत के अंदर इसको कहते हैं मुकाबरा। और ऐसी सूरत हाल दो अफराद का इस तरह आपस के अंदर डिबेट करना, गुफ्तगू करना, कि जिसमें इनका मतमाई नज़र और इनकी जो सोच और फिक्र वो ये होती है कि जनाब हम किसी खास नतीजे पर, सही नतीजे तक पहुंच जाएं, हम इस वजह से आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं ताकि एक नतीजे पर पहुंचे और सही नतीजे पर पहुंचे। अगर मैं भी दलाइल दूंगा, वो भी दलाइल देगा, उस दलाइल के बाद फिर जो एक नतीजा निकलेगा, अगर मेरी बात ठीक हुई तो ठीक है जनाब, उसको मानना पड़ेगा, और अगर उसकी बात ठीक हुई तो मैं आराम से मान जाऊंगा। तो इसको कहते हैं मुनाजरा, इसको वही आदाबुल बहस ये कहते हैं। तो लिहाजा ये जो इल्म है, इल्म मुनाजरा जिसको हम कहते हैं, तो इसको आज हम इसके कवानीन को जानने की कोशिश करेंगे। इसका तरीक़ाकार ये होगा कि सबसे पहले इल्म मुनाजरा कितनी चीज़ों पर मुश्तमिल होता है, उनके अज्जा को बयान करूँगा। फिर उसके बाद बुनियादी तौर पर एक शख्स जो अपनी राय को कायम करता है, चले बेटे चले चलो, अपनी राय को जो कायम करता है, फिर उससे मुताल्लिक कितने अफराद होते हैं, कितनी चीज़ें होती हैं, उनको बयान करूँगा, उनकी तारीफ़ात नहीं, फिक्स तारीफ़ात नहीं, क्योंकि मैं इस मौजू को खुश्क नहीं करना चाह रहा, मैं सिर्फ़ और सिर्फ इस अंदाज़ के साथ उनकी पहचान अर्ज़ करूँगा कि जिससे अगले बंदे को बस इतनी मारिफत हो जाए कि जनाब बस ठीक है, इस बंदे को ये कहते हैं बस ठीक है, ये चीज़ होती है बस ये ठीक है। तो इतने तक मैं ये बात करूँगा। फिर उसके बाद मिसालों के साथ बयान करूँगा कि जनाब किस मौके क्या क्या तरीका कार होता है मुनाजरे का, किस वक्त किसने बोलना होता है, किस पर क्या चीज़ लाजिम होती है, ये दलाइल किस अंदाज से देने हैं, दलील पर किस तरह से गुफ्तगू करनी है, ये हम आगे बढ़ेंगे। और फिर उसके बाद आखिर के अंदर जाकर हम जो दलाइल हैं उसके ऊपर बहस करेंगे कि दलाइल किस किस्म के होने चाहिए, कितनी किस्म की दलीलें होती हैं, इस पर हम इंशाल्लाह बहस करेंगे। और ये बस मुख्तसर सा हमारा लेक्चर है। अच्छा, सबसे पहले इल्म मुनाजरा कितनी चीज़ों पर मुश्तमिल है। इल्म मुनाजरा के तीन स्टेप्स होते हैं, तीन मराहिल होते हैं। नंबर एक, पहला मरहला ये होता है जिसको हम कहते हैं मबादी। मबादी का मतलब ये होता है तायीन मुद्दा, जो किसी शख्स ने दावा किया है और उस दावे को वो साबित करना चाहता है, तो इसको दावा कहते हैं, और इस दावे की तायीन बहुत ज़रूरी है। अब दावे की तायीन में क्या क्या चीज़ें आती हैं, मिसाल के तौर पर एक शख्स है, अब उनके किसी भी मामले के ऊपर बहस वो करना चाह रहे हैं, एक बंदे की राय मुख्तलिफ और है, दूसरे की राय और है, अब वो जिसके ऊपर बहस करना चाहते हैं उसमें से एक बंदा जो दावा कर रहा है कि ये बात ऐसे नहीं ऐसे है, इसको हम कहते हैं दावा। और फिर दूसरा बंदा जो उसकी नफ़ी करेगा, तो वो इस दावे की नफ़ी करेगा, तो यहाँ पर इस दावे की तायीन ज़रूरी होती है। अब मौजूदा दौर के एतबार से और हमारे मदारिस के लिहाज से, चूँकि मैं बात करूँगा, तो मैं चंद मिसालें भी वही दूँगा कि जो आमतौर पर हमारे यहाँ जिन पर इख्तिलाफात रहते हैं। मिसाल के तौर पर एक शख्स है, वो ये दावा करता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इल्म गैब को इल्म गैब है,
दूसरा शख्स है वो इनकार करता है, नहीं हुजूर को इल्म गैब नहीं था। अब इस पर क्या क्या चीज़ें आती हैं कि जिनकी ताजीन ज़रूरी होती है। मिसाल के तौर पर सबसे पहले इल्म गैब है क्या, इसकी तारीफ़ क्या है। अब जो मुत्तफिक का तौर पर तारीफ़ की गई होगी, इस्तिलाही तारीफ, उस तारीफ़ को मुतय्यन किया जाएगा। फिर इसके बाद इस गैब से किस तरह का गैब मुराद है, मसलन ज़ाती मुराद है, अताई मुराद है, कि नबी करीम अलैहिस्सलाम का अपना खुद अपना ही गैब है, किसी का अता करदा नहीं है, अल्लाह ताला ने नहीं दिया, या फिर अल्लाह ताला ने दिया है, ये तायिन करनी ज़रूरी होगी। इसी तरह कुल्ली है, जुज़ी है, इसकी तायिन होगी। और हुजूर को इल्म कब किस तरह से मिला, तदरीज के साथ था, डायरेक्ट मिला, ये सारी चीज़ें, ये जो कयूदात हैं, इस तरह की कयूदात को मुतय्यन करना, ये दावे की तायिन के अंदर आता है, ये पहला स्टेप होता है। दूसरे नंबर पर उसको कहते हैं, पहले है मबादी यानी तायिन मुद्दा, और दूसरा है औसात। औसात का मतलब होता है दलाइल देने होते हैं, गुफ्तगू को शुरू करना होता है। एक फरीक अपने दलाइल देता है, दूसरे फरीक उस अंदाज से आगे बढ़ता है। अच्छा, आखिर के अंदर दलाइल के ऊपर, दलाइल किस किस्म के होने चाहिए, ये भी तायिन ज़रूरी होती है। दलाइल के जिस तरह का दावा होगा, ये बाज़ जगह पर तायिन की ज़रूरत होगी और बाज़ जगह पर तायिन की ज़रूरत नहीं होगी। जिस तरह का दावा होगा उस तरह के आगे दलाइल दिए जाएंगे। अब यहाँ पर मैं गुफ्तगू दावे की वो नहीं करूँगा जिसमें दावे बदी ही है, गैर अव्वली होता है, जिस पर तंबीह की ज़रूरत होती है, मैं नजरी पे बहस करूँगा। तो दावा है, अब जो दावा नजरी है तो वो आगे किस तरह का है, कि नजरी तो है लेकिन क्या वो दावा कतई है, जैसे अकीदे के साथ मुताल्लिक है तो अकीदा कतई है या जन्नी है। अब जैसे नबी करीम अलैहिस्सलाम की बशरियत है, हुजूर की बशरियत वो कतई है, और हुजूर की नूरानियत वो चूंकि जन्नी दलाइल से है, इस वजह से वो अकीदा भी जन्नी है। तो लिहाजा बाज़ जगहों पर इसकी भी तायिन की ज़रूरत पड़ेगी। फिर इसके बाद तीसरे नंबर पर जो चीज़ होती है उसको हम कहते हैं मकातिर, यानी जिस जगह पर जाकर बहस ख़त्म हो जाती है। ये बाज़ वो मुकदमात होते हैं कि जिस पर बहस ख़त्म होती है, मसलन आखिर के अंदर ये बात आ जाती है सामने कि जनाब क्या कि इससे मुहाल लाजिम आता है, इज्तिमाउन नकीज़ैन है, वगैरह वगैरह। तो इस तरह के जो मुकदमात आखिर के अंदर आ जाते हैं, ये इख्तिताम की तरफ बहस चली जाए, तो इसको हम मकाते कहते हैं। अब तरीक़ाकार इल्म मुनाज़रा का क्या होता है, जो फ़नी लिहाज से आप अपने जहन से, मैं आपसे गुजारिश करूंगा, अपने जहन से जो मौजूदा मुनाज़रे होते हैं, डिबेट होती है, आपने वो जहन से निकाल देनी है। आपने जो फ़नी एतबार से जो एक तरीका उलमा ने दिया है और जो एक इल्म हमें दिया है, उस लिहाज से मैं बात करूंगा। सबसे पहली बात होती है कि जब एक शख्स ने दावा किया, जो शख्स दावा करता है उसको हम मुद्दई कहते हैं, जो शख्स दावा करता है उसको हम मुद्दई कहते हैं, जो उस दावे की नफी करता है उसको हम साइल कहते हैं, और भी इसके नाम है, ठीक, तो उसको हम साइल कहते हैं। अच्छा, जो शख्स दावा करता है तो दावा करने के बाद अब दूसरे नंबर पर यह होता है कि जनाब इस शख्स पर, मुद्दई पर लाजिम होता है कि अगर उस दावे के अंदर कोई ऐसी चीज है कि जो पूछने वाली है, तो साइल पर लाजिम है कि ये उससे पूछे, साइल पर लाजिम है कि ये उससे पूछे। और अगर इसको कोई चीज का पता है लेकिन बावजूद पता होने के फिर भी ये पूछता है, तो अब इसकी इस फन के अंदर इजाजत नहीं होगी, कि पहले से एक चीज पता है और पता जब है तो फिर उसके बाद पूछने का कोई तुक नहीं बनता। हाँ, अगर कोई खास वजह है जिसकी बुनियाद पर ये पूछना चाह रहा है, कि मुमकिन है कि अगला बंदा, बाज़ औक़ात ऐसा होता भी है कि अगले बंदे के जहन में ये बात नहीं होती, और जिस पर बहस का मदार बाज़ औक़ात बन जाता है, जैसे मैं एक मिसाल देता हूँ, इल्म गैब की तारीफ है। अब इल्म गैब की तारीफ है, अगर इस्तिलाही तारीफ की जाए,
इस्तिलाही तारीफ की जाए। इस्तिलाही तारीफ करने के बाद बाज़ औक़ात जो होता है कि जनाब मसले ही हल हो जाता है, इस पर किसी किस्म का कोई इश्काल ही बाकी नहीं रहता। तो अब इसको तो पता है, लेकिन उस बंदे के जहन में बाज़ औक़ात नहीं होती, या उसकी तरफ उसकी तवज्जो नहीं है, या कुछ भी वजह हो सकती है, या आगे जाकर बहस के अंदर इस ये जो इस्तिलाही तारीफ है ये डिस्कस होनी है, तो इस वजह से यहीं पर ही क्या कर लें, ये मसला हल कर लें और उसकी तारीफ को मुतय्यन करवा दें। तो लिहाजा अब ये जो साइल है अब ये सवाल कर सकता है, और फिर मुद्दई पर लाजिम है कि दावे के अंदर जितनी चीजों के बारे में साइल ने पूछा है उस पर लाजिम है कि ये उनका बयान करे, उसकी वजाहत करे कि जनाब इससे मेरी मुराद ये है। अब इसके बाद जब भी कोई शख्स दावा करता है, मुद्दई जब ये दावा करता है, तो दावा करने के बाद सबसे पहले ये देखा जाएगा किस बंदे ने क्या कोई चीज़ नकल तो नहीं की किसी से। नकल दो तरह की होती है, बहुत अहम तरीन चीज़ अर्ज़ कर रहा हूँ, नकल दो तरह की होती है। वो क्या होती है कि दूसरे शख्स का कौल, अब चाहे वो किताब से या किसी शख्सियत से वो नकल कर रहा है, उसको लेकर आना, इस तौर पर लेकर आना कि वो ये बात जाहिर करे कि ये दूसरे का कौल है, ये दूसरे का कौल है अपना नहीं। और दूसरी बात इसके अंदर वो ये है कि ये जो नकल है ये जरूरी है कि ये माना के लिहाज से हो, माना ठीक होना जरूरी है, बिहस्बिल माना होता है, नकल के लिए जरूरी है कि बिहस्बिल माना का एतबार है, लफ्ज भी वो हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर उसने मफहूम वो बयान कर दिया, माना सही बयान कर दिया, लेकिन इबारत अगर वो नहीं भी है, वो अल्फाज नहीं हैं, तो तब भी ये नकल दुरुस्त कहलाएगी। तो इसके अंदर दो चीज़ें हैं, एक ये कि गैर का कौल, अब चाहे वो किताब है चाहे वो मुसल्लमा शख्सियत है, जैसे इमाम आजम का कौल, अगर हनफियों के माबैन मुनाजरा चल रहा है तो इमाम आजम का कौल है, इसी तरह अगर कोई अहले सुन्नत के अफराद हैं दो, उनकी आपस में बहस किसी मामले पर हो रही है, तो इमाम अहले सुन्नत आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह, यानी जो मुसल्लमा शख्सियत जहां पर होगी जिस किस्म की होगी उस लिहाज से उसका उसको लाया जाएगा। अब जैसे कोई साइंटिस्ट है, साइंटिस्ट है तो उनकी आपस के अंदर डिबेट किसी मसले पर, साइंसी मसले पर चल रही है, वो दीनी मसला नहीं है, तो अब वो किसी ऐसी शख्सियत का हवाला दे या उसकी किताब का हवाला दे कि जो इसके दोनों के नज़दीक मुसल्लम हो, या कम अज़ कम फरीक सानी के नज़दीक मुसल्लम हो। तो इस तरह ये जो नकल है, नकल में दो चीज़ें ज़रूरी हैं, एक ये है कि माना ठीक होना चाहिए, अल्फाज अगरचे मुख्तलिफ हों, और दूसरे नंबर पर वो ये जाहिर करे कि ये दूसरे का कौल है, मेरा अपना कौल नहीं है। लेकिन अगर ये कहता है कि नहीं जनाब ये अपना, ये जाहिर नहीं करता कि दूसरे का कौल है किसी तरीके से भी, ना इशारतन किनायतन किसी एतबार से भी, ना खुद इकरार करता है, बल्कि उससे ये महसूस हो रहा होता है कि ये इसका अपना है, तो इस एतबार से इनके अहकाम अलग अलग होंगे। एक है नाकिल, नाकिल का अलग हुक्म होता है, और जो इस तरह का शख्स है ये मुद्दई के दर्जे में चला जाता है, फिर इससे जो तकाजा किया जाएगा इसका जो हुक्म होगा वो मुद्दई वाला होगा, और मुद्दई वाला हुक्म होगा तो आगे फिर इससे क्या क्या होगा, यानी इसको फिर दलील देनी पड़ेगी, इसको साबित करना पड़ेगा, ये तमाम मामला फिर इस पर आ जाएंगे। लेकिन अगर है नाकिल, तो नाकिल पर ऐसा नहीं होता, बल्कि नाकिल के लिए क्या होता है कि नाकिल के लिए सिर्फ इतनी बात काफ़ी होती है कि उसको अगला बंदा ये कहता है कि फलां ने ये कहा है, या फलां किताब में इस तरह है, और अगर वो ये कहता है, वो कहता है कि जनाब फुला ने ये कहा, अब इस पर सामने वाला जो साइल है वो सिर्फ ये कह सकता है कि जनाब इसकी जो निस्बत है इसको साबित करो। क्या मतलब है, इसको कहते हैं तो सही है नकल, कि जो मनकूल अन हो की तरफ इस शख्स ने निस्बत की है उसकी दुरुस्ती, उसकी तसही। ये अब मिसाल के तौर पर ये सिर्फ इतना कह दे कि भाई फतावा रज़विया शरीफ के अंदर ये चीज़ मौजूद है, आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने ये फरमाया है, फलां किताब के अंदर लिखा हुआ है, इमाम आज़म ने ये फरमाया फलां किताब
किताब में है। तो अब मौजूदा दौर के अंदर ये होगा कि जनाब वो किताब को भी दिखाए कि जनाब ये फलां किताब के अंदर ये लिखा हुआ है, लिहाजा अब दिखा देना काफ़ी होगा। अब उसे ये नहीं कहा जाएगा कि जनाब ये जो साहिबी किताब ने लिखा है इसको साबित करो, ये नाकिल के ऊपर नहीं होगा। नाकिल के ऊपर सिर्फ और सिर्फ यूं समझे बस मौजूदा दौर के अंदर दिखाना होगा कि भाई ये देखो इस किताब के अंदर ये चीज़ मौजूद है। तो इतनी बात उस नाकिल पर ज़रूरी है, ठीक। तो इसका देखिए हुक्म अलग है और मुद्दई का हुक्म अलग है। मुद्दई को साबित करना होता है, नाकिल को साबित नहीं करना होता। अब चलिए जरा कि मुद्दई ने जो दावा किया, दावा करने के बाद अब अगर इसने कोई चीज नकल की है, कोई इबारत या कोई चीज, तो फिर आगे वाला सामने वाला जो साइल हम जिसको कह रहे हैं, ये उससे तलब तसहीह कर सकता है, तलब तसहीह है नकल कर सकता है। और अगर इसने जो दावा किया तो वो जो दावा है उस दावे की फिर दो सूरतें होंगी कि जो मुद्दई है इसने उस दावे पर दलील कायम की होगी या नहीं, दलील कायम की होगी या नहीं। अगर इस मुद्दई ने दावे पर अभी दलील नहीं दी, मिसाल के तौर पर सिर्फ इतना ही उसने कहा जी कि नबी करीम अलैहि सलातो वसलाम को इल्मे गैब नहीं था, सिर्फ इतना ही उसने बोला। अब जो सामने वाला है जिसको हम साइल कह रहे हैं, ये आगे से ये कह सकता है कि जनाब इस पर दलील दें, मैं इस बात को नहीं मानता जो आप कह रहे हैं, क्योंकि मुनाजरा तब भी होगा कि जब ये उसकी बात को नहीं मानेगा। तो ये फिर क्या कहेगा, मैं आपकी बात नहीं मानता, मुझे इस पर दलील चाहिए। तो वो सामने वाला क्या करता है, वो ये जो इस शख्स का तलब दलील करना है साइल का, अब इसको हम मानेअ भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, हम मानेअ भी कहते हैं। ये जो इसका तलब दलील करना है इसको हम कहते हैं मनए मजाजी। एक होता है मनए हकीकी, एक होता है मनए मजाजी। यहां जो दावे पर तलब दलील कर रहा है कि जो तुमने दावा किया है उस पर दलील दो, ये मनए मजाजी कहलाता है। अब उस पर लाजिम है कि वो दलील दे, क्योंकि बगैर दावा कोई भी दावा जो होता है वो बगैर दलील के मसमूर नहीं होता। अब वो शख्स दलील दे देता है। अब मिसाल के तौर पर उसने दलील ये दी कि देखो हजरत आयशा तो सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हा का हार गुम हो गया था, हुजूर ने नहीं बताया, ये सोरा है। और जब भी हुजूर अलैहिस्सलाम गुमशुदा हार के बारे में ना बताएं तो हुजूर इल्मे गैब जानने वाले नहीं होंगे, लिहाजा हुजूर अलैहिस्सलाम इल्मे गैब जानने वाले नहीं। अब ये उस शख्स ने अपने दावे को साबित किया दलील के साथ। अब जब इसने दलील कायम कर दी, यहाँ पर आपने अब गौर करना है दलील किसको कहते हैं। मैं पहले भी ये इल्म मंतिक के दुरुस्त के अंदर ये बात बयान कर चुका हूँ कि दलील सुगरा और कुबरा को कहते हैं, दलील दो मुकदमों को कहते हैं, दलील पर ही अब सारी बहस होगी। ये जो दलील है, इस बंदे ने जब दलील कायम की तो अब जो सामने वाला है जिसको हम क्या कह रहे हैं, अब इसको साइल भी कह रहे हैं और मानेअ भी कह रहे हैं। अब ये सामने वाला क्या करेगा, ये सामने वाला अब मना वारिद करेगा। क्या करेगा, अब ये मना वारिद करेगा। मना इस सूरत के अंदर वारिद करेगा कि जब ये सामने जिस बंदे ने ये दलील दी है तो वो दलील, अच्छा इसकी भी दो सूरतें होती हैं, ये है कि वो दलील के दोनों मुकदमों में से किसी मुकदमे पर इसको कोई गुफ्तगू नहीं है, मुमकिन है उसके पास जवाब ना हो, ठीक। और बाज़ का जो भी हो सकता है कि जनाब ठीक है जी इसको दलील समझ में आ गई है, बाज़ इतने इस किस्म की बहस होती है, ये मसला ऐसा नहीं है कि जिस पर कोई आगे चल ना सके, लेकिन बाज़ ऐसे भी मामलात होते हैं, इस तरह का दावा होता है कि अगला बंदा दलील देता है, जैसी दलील उसकी पल्ले पड़ती है समझ आ जाती हो, कहता है बस ठीक है जी ओके मुझे मैंने बात मान ली, अब ये मुनाजरा ख़त्म। लेकिन हम आगे लेके चलेंगे कि अगर अब भी अगला बंदा बंदे को वो दलील समझ में नहीं आती तो अब इसकी दो सूरतें होंगी। कौन सी, नंबर एक कि इस दलील पर किसी जुज पर इसको कलाम है या नहीं, कि कोई एक जुज है चाहे सुगरा है चाहे कुबरा है ये उसको मानता है या नहीं। अब
अब इसकी दो सूरतें इस माना में बनेंगी कि बाज़ औक़ात ऐसा भी मुमकिन है कि वो इस तरह का कोई दावा हो, दलील ऐसी हो कि वो इसकी समझ में ना आ रही हो कि जनाब इसका मैं क्या जवाब दूं, इसका किस तरह मैं रद्द करूं, जवाब किस तरह दूं। तो फिर वो क्या करेगा, इसकी एक और सूरत होती है जिसको हम मुआरजा कहते हैं, मुआरजा को हम बाद के अंदर डिस्कस करते हैं। अब इस पर जो अगर ये वाली सूरत है कि जनाब उनमें से किसी एक मुकदमे पर या दोनों मुकदमों पर, इसको कलाम होता है, और ये कहता है जनाब मुझे ये बात समझ में आपकी नहीं आ रही, कैसे, तो फिर ये कहता है ला नुसल्लिम। क्या कहता है, ला नुसल्लिमु, ला उसल्लिमु, मैं नहीं मानता, हम नहीं मानते। अब ये किताबों के अंदर हमारे यहाँ ये जुमला लिखा होता है ला नुसल्लिमु, ला नुसल्लिमु जो लिखा हुआ होता है इसका ये मतलब नहीं होता कि जनाब यही लफ्ज़ कहना होता है, ये ज़रूरी नहीं होता। बल्कि इतनी भी बात आप कहेंगे ना कि जनाब मिसाल के तौर पर आप कहते हैं, अच्छा मना किसको कहते हैं, तलबुद दलील अला मुकदमतिन मुय्यनतिन, यानी मुकदमे मुय्यन, चाहे सुगरा है चाहे कुबरा है, मुय्यन करके इस पर तलब दलील करना। वो कहता है यार ये बात मुझे समझ में नहीं आ रही, ये बात आपकी मैं नहीं मानता, दलील दो। इसको कहते हैं मना, और ये मनाए हकीकी है कि मनाए मुकदमे मुय्यना के ऊपर तलब दलील करना, चाहे वो सुगरा है चाहे वो कुबरा है। अब हमारे पास यहां पर सूरत हाल ये है कि एक सुगरा है और एक कुबरा है। अब मैं सुगरा भी आपको बता देता हूं, कुबरा भी बता देता हूं, और फिर ये हम इस पे गौर करते हैं कि क्या इसमें से कौन सा ऐसा मुकदमा है कि जिसके ऊपर हम सवाल कर सकते हैं। नंबर एक वो ये था कि हज़रत आयशा तो सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा के गुमशुदा हार के बारे में हुजूर ने नहीं बताया, ये सुगरा है। अब सुगरा पे तो कलाम नहीं है, सुगरा पे कलाम नहीं, इसलिए कि ये तो बुखारी की हदीस है, ठीक हो गया। अब कुबरा, कुबरा क्या है कि जब भी हुजूर अलैहि सलातो वसलाम इसके बारे में ना बताएं तो हुजूर इल्म गैब जानने वाले नहीं होंगे, ये कुबरा है। अब कुबरा के ऊपर हमें जहन के अंदर ये बात है कि जनाब ना बताना अदम इल्म की दलील कैसे हो गई, ना बताना अदम इल्म की दलील कैसे हो गई। अब हम सुगरा को छोड़कर हम कुबरा पर कलाम करते हैं, हम क्या कहते हैं, ला उसल्लिम, ला नुसल्लिम, मैं नहीं मानता या हम नहीं मानते, और ये कहकर हमने कहा जी इस पर दलील दो, किस पर, इस पर के ना बताना अदम इल्म की दलील है। अब अगला बंदा क्या करेगा, उस मुकदमे के ऊपर दलील देगा, ये मना की सूरत के अंदर होगा, ये तलब दलील करेगा, और फिर वो बंदा उस पर क्या देगा, दलील उसके ऊपर कि ना बताना अदम इल्म की दलील है, इसके ऊपर वो दलील लाएगा, ये उसके जिम्मे है। यकीन माने भाई, अगर मौजूदा दौर के अंदर ये जो तरीकाकार उलमा ने हमें दिया है, इतना खूबसूरत तरीका है कि इसके मुताबिक अगर मुनाजरे हों, ये मुनाजरे पहली बात तो है होते ही नहीं है, ये तो मुजादले होते हैं, क्योंकि हर बंदा वो अपनी बात को ठोंसने के लिए तैयार बैठा होता है, वो कहता है मैं ठीक हूं बाकी दूसरा गलत है। तो मुनाजरे आजकल होते ही नहीं है, मुनाजरे हों तो ये मसले यहीं पर हल हो जाएं। अगले बंदे के जिम्मे ही मना की सूरत के अंदर ये है कि जनाब ना बताना अदम इल्म की दलील है, इस पर दलील दो। कौन इस पर दलील देगा, दलील देगा भी सही तो वो हाल होगा कि ना पूछिए, तो तरीकाकार नहीं है। तो यहां पर उसके जिम्मे ये चीज है। अच्छा, ये भी दो सूरतें होती हैं, जो मना होता है इसकी दो सूरतें होती हैं, एक होते हैं मनाए मुजर्रद और दूसरे को कहते हैं मना मकरूम बिस सनद, यानी ऐसा मना कि जो खाली हो, उसके साथ सनद ना हो। दूसरा मना वो होता है जिसके साथ सनद हो। अब सनद का क्या मतलब होता है, सनद का मतलब ये होता है कि जनाब जो मना की तकवियत के लिए जिसको लाया जाता है उसको सनद कहते हैं। उसकी सूरत मैं आपको बता रहा हूं वो कैसे। मसलन एक तो मना यह है कि भाई मैं आपकी इस बात को नहीं मानता कि ना बताना अदम इल्म की दलील है, ये मना है मुजर्रद है, सनद नहीं बयान की। अब सनद की सूरत है वो क्या, मैं ये बात आपकी नहीं मानता कि ये कि ना बताना अदम इल्म की दलील है, ये यानी दूसरे वाला जो मुकदमा कुबरा है उसके ऊपर, उसको मैं नहीं मानता, और फिर ये क्यों नहीं हो सकता कि हुजूर ले सलातो असलाम ने बताया तो ना हो लेकिन हुजूर को पता हो, ना बताया हो लेकिन हुजूर को पता
पता हो। अब इस पर आप तमसील के तौर पर कोई चीज़ बयान भी कर सकते हैं, दलील इसी को ये तमसील के तौर पर जो तकवियत के लिए होगी, जो एक तरह की दलील भी है, लेकिन इसको हम इस्तिलाह के अंदर दलील नहीं कहते, इसको सनद कहते हैं, क्योंकि मना की तकवियत के लिए। वो क्या, मिसाल के तौर पर जैसे आप कहें कि जनाब फुला मौके पर एक उस्ताद होता है, वो अपने शागिर्द को, एक शागिर्द है, वो उस्ताद से सवाल करता है, लेकिन वो मौका ऐसा नहीं होता कि जिसकी बुनियाद पर उस्ताद उसका जवाब दे, तो उस्ताद सवाल का जवाब नहीं देता, नहीं बताया। लेकिन इससे लाजिम ये थोड़ी रहता है कि उसको पता ही ना हो, उसको पता होता है, कई मरतबा पता होता है उस्ताद, सिर्फ इसलिए कि मौजू के मुताबिक नहीं है सवाल, इस वजह से जवाब नहीं देता, या इस वजह से कि उस तालिब इल्म की इतनी इस्तेदाद नहीं है जिस तरह का उसने सवाल कर दिया है, या इसलिए कि उसको अगर जवाब दूंगा बकिया सारे के सारे परेशान हो जाएंगे, उनको पल्ले नहीं पड़ेगा। और बाद अवकात यूँ होता है कि गुफ्तगू इस किस्म की है कि अहले उलमा की है, वो आवाम में करना नहीं चाहते, कई वजूहात हो सकती हैं। अल्लाह तबारक व ताल ने इरशाद फरमाया, वमा तिल का भी यमीन गया मूसा, ए मूसा तेरे हाथ में क्या है, दाएं हाथ में क्या है, क्यों सवाल किया। पर ना जाने और कितनी मिसालें हैं कुरान पाक के अंदर, हदीसों के अंदर चीज़ें मौजूद हैं। तो इसका मतलब ये जितनी भी आप इस तरह के बयान करेंगे ना इस अंदाज के साथ, ये क्यों नहीं हो सकता कि ना भी बताया हो इल्म भी हो, जैसा कि ये जैसा कि ये जैसा कि ये सारी तमसील की सूरतें हैं, इस तरह आप बयान कर सकते हैं। तो इसको कहते हैं मना मकरूम बिस सनद, यानी वो मना कि जो सनद के साथ मिला हुआ है। अब इसकी भी उसको इजाजत है यूं करे, लेकिन अगर वो ये मना वारिद नहीं करना चाहता, बल्कि वो अगला स्टेप उठाना चाहता है, जो अगला स्टेप है उसको हम कहते हैं नक्ज। क्या कहते हैं? नक्ज। नक्ज का मतलब क्या होता है? दलील को तोड़ना। नक्स का मतलब क्या होता है? दलील को तोड़ना। बहुत आसान अल्फाज के साथ मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन ये जो नक्स होता है इसके लिए दो चीज़ें ज़रूरी होती हैं। वो क्या, किसके लिए? शाहिद ज़रूरी होता है। शाहिद का मतलब क्या होता है? कि जो फसाद पर दलालत करे, ठीक है। और वो दो चीज़ें होती हैं, क्या कि आप ये कहें कि जनाब आपकी इस दलील मानने से तखल्लुफ लाजिम आता है या मुहाल लाजिम आता है, तखल्लुफ या फिर मुहाल, ये दो चीज़ें, ये जो इस तरह की चीज़ आप लेकर आएंगे इसको शाहिद कहते हैं, कि जो फसादे दलील पर दलालत करे। अच्छा, यानी इसमें यह होता है कि जो शाहिद होता है ये इस बात पर दलालत करता है कि आपकी जो दलील है वो इस लायक नहीं कि इससे इस्तदलाल किया जा सके, ठीक। अच्छा, अब ये जो शाहिद है इसका हम इस्तेमाल कैसे करते हैं, किस अंदाज से हम इसको, यानी नक्स किसी पर वारिद करते हैं। ये जो नक्स होता है ना, इसको दूसरे आम अल्फाज के अंदर भी आपको अर्ज कर दूं ताकि बात मजीद आसान हो जाए। दलील का जवाब देना नक्स है, दलील का जवाब, लेकिन ये आम नहीं है, बल्कि कैसे दलील का जवाब इस तौर पर देना या दलील में नक्स बयान करना, आसान ये सही रहेगा, दलील में नक्स बयान करना ये नक्स है। कैसे? अब जरा इसकी मिसाल सुनिए। यही वाला दावा है, यही दलील है, यही सुगरा कुबरा है, और अब हम इस पर नक्ज वारिद करना चाहते हैं। नक्ज की सूरत यह होगी कि जनाब आप कहें कि अब हम सबसे पहले तखल्लुफ की सूरत लेंगे, और इसके अंदर हम दो तरीके से चीज लेकर आएंगे, उसके हमने नक्ज को बयान करना है और तखल्लुफ की सूरत होगी। तखल्लुफ का मतलब यह है कि जनाब आपकी दलील फलां जगह पाई जा रही है लेकिन मदलूल नहीं पाया जा रहा, दलील मौजूद है लेकिन मदलूल मौजूद नहीं, वो वाला हुक्म मौजूद नहीं है। अब इस पर मैं क्या से इक्तिरानी से भी एक दलील कायम करूंगा, यानी इस तरह का तखल्लुफ के लिए, और फिर इस्तेसनाई को भी लाऊंगा इसी तखल्लुफ को साबित करने के लिए। तो पहली दलील, अच्छा हम दावा थोड़ा सा तब्दील करते हैं और उस एतबार से हम दलील लेकर आते हैं। दावा ये है, एक शख्स कहता है कि मिलाद मनाना गुमराही है, और ये दावा है उसका, और सामने वाला वो ये कहता है कि मैं इस बात को नहीं मानता। अगर वो ये बोले, अच्छा ये इजरा भी हो जाएगा आपका ना। अब इस पर उसने अगर दलील नहीं दी तो ये सामने वाला कहेगा क्यों भाई, कैसे गुमराही है,
तो ये मनाए हकीकी हुआ, मनाए मजाजी हुआ। उसने इस पर दलील दी इसलिए कि ये बिदअत है और हर बिदअत गुमराही है। अब वो अगला बंदा इस पर अगर मना वारिद करना चाहे तो मना वारिद कर सकता है। वो क्या कि वो कह सकता है कि मैं ये बात नहीं मानता कि हर बिदअत गुमराही होती है, ठीक, ये बात मैं नहीं मानता। यूं भी कह सकता है कि मैं आपका सुगरा नहीं मानता कि ये बिदअत है, इस बिदअत का इनकार किसी और जिहत से है, ठीक है। अब ये नहीं कि जनाब ये चलो आपको मज़े की बात अब बताऊं, बाद में बताऊं, चलो अभी कर देता हूं ताकि मसला हल हो जाए। बाज़ औक़ात ना ये बाज़ हज़रात एतराज़ भी करते हैं, कहते हैं जी कभी आप बोलते हो कि जनाब ये मीलाद बिदत है और उसको फिर कुरान हदीस से साबित भी कर रहे होते हो, ये भी जहालत की इंतहा है। हम जिस चीज़ को साबित कर रहे होते हैं, हम बाज़ औक़ात हम जिस चीज़ का इनकार कर रहे होते हैं ना, वो बिदअत सैया का इनकार कर रहे होते हैं, बिदअत हसना का सबूत कर रहे होते हैं। और बिदअत हसना जो होती है उसके लिए भी सबूत चाहिए होता है, लेकिन वैसा सबूत नहीं चाहिए होता जिस तरह ये लोग बोलते हैं कि जनाब इनकी मर्ज़ी का सबूत चाहिए। कैसी मर्ज़ी का सबूत? मसलन इस तरह का, ये बोलते हैं जनाब कि बात तो दिल थोड़ी लंबी हो जाएगी लेकिन है बड़ी दिलचस्प बात। इस तरह का सबूत, कौन सा सबूत? वो कहते हैं जनाब किस साहबी ने बनाया, किस ताबई ने बनाया, हुजूर ने कहाँ बनाया, सिद्दीक अकबर का इतना अरसा गुजरा कहाँ मनाया, उमर फारूक का इतना अरसा गुजरा कहाँ मनाया, सारी बात करते हैं। क्या मतलब? इसका मतलब ये कि ये जो हमसे तकाजा कर रहे हैं, ये उस दलील का तकाजा कर रहे हैं कि जो क्या हो बेआईन ही सूरत व मादा के साथ वो दलील मौजूद हो, ठीक, हमसे तकाजा ये है। और आगे से क्या कहते हैं, जब हम इनको कहते हैं जनाब ये बताइए, यानी यहाँ खुसूस दलील खास का हमसे तकाजा है, ठीक हो गया। दूसरी तरफ आइए, हम कहते हैं जनाब मिलाद हराम क्यों है, नजायज़ क्यों है, गुमराही क्यों है? कहते हैं जी क्योंकि ये बिदअत है। वहाँ हम अगर ये कहें कि ये इसमें अल्लाह ताला की नेमत का शुक्र पाया जा रहा है, इसके अंदर ये है ये है ये है, मसलन मिलाद मनाते हैं तो उसमें तिलावत है, नात है, उसके अंदर हुजूर के औसाफ बयान किए जाते हैं, इसमें कौन सी चीज़ है जो नाजायज़ है? अल्लाह का जिक्र ही तो है। हम जब ये बात करते हैं ना तो वो कहते हैं नहीं, हमें ये बताओ कि इस तरह का किस साहबी ने मनाया। यानी हम उमूम से दलील कायम कर रहे होते हैं और वो कहते हैं नहीं, हमें खास दलील लेकर आओ, वैसी सूरत जिस तरह की आप यहां हमारी मौजूद है, इस तरह की सूरत वहां पर हो, ये लेकर आओ। तो तकाजा किसका है? खास दलील का। हम उमूमी दलील दें तो उससे कहते हैं नहीं ये नहीं। अच्छा, अब दूसरी तरफ हो, हमने पूछा चलो भाई ये बिदत हो गई, ये गुमराही हो गई, ठीक है, अच्छा ये बताओ कि ये क्यों गुमराही है? कहते हैं इसलिए कि हर बिदअत गुमराही होती है, कुल्लो बिदअतिन दलालत। अजीब सी बात, वो हमने जब उमूम से इस्तदलाल किया था कि फज़कुरूनी अज़कुरुकुम या वम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, इस तरह की आयात हमने और भी उनकी, यानी उमूम से इस्तदलाल किया, तो आपने कहा कि हमने कहा कि ये भी बहुत सारी उसके अज्जा में से एक जुज है, बहुत सारी अकसाम में से एक किस्म है, जिक्र की अकसाम में से किस्म है, या अल्लाह ताला की नेमतों के बहुत सारे जहां शुक्र हैं उनमें से एक ये भी शुक्राने की सूरत है। इधर इन्होंने कहा जी हमने जब ये बयान किया तो मना कर दिया, कहा दलील खास लाओ, और इधर जब आए तो कहते हैं जी हम दलील आम पेश करेंगे, कैसे जी, कुल्लो बिदअतिन दलालतुन। हाय हाय हाय, अजीब बात है भाई, वहां उमूम से हम इसे दलाल करें तो मना, यहां उमूम से आप इसे दलाल करो तो कोई बात नहीं है। हर बिदअत, और भाई आप भी तो खास बिदअत खास दलील लेकर आओ ना, कैसे? आप बोलो कि देखो फुलां हदीस में ये बात मौजूद है कि जनाब मिलाद मनाना बिदअत है, दलील खास लाओ ना, फलां सहाबी ने कहा है कि मिलाद मनाना बिदत है, फलां ताबई ने कहा है मिलाद मनाना बिदत है, कुरूने सलासे से उसको साबित करो, आप कुरान की आयत पेश करो, हदीस पेश करो जिसके अंदर ये बात मौजूद हो, दलीले खास लाओ कि मिलाद खास मिलाद मनाना बिदत है। वहां उमूम की बहस आप नहीं करना, जब आप हमारी उमूमी दलील आप कबूल करने के लिए तैयार नहीं तो आपकी उमूमी दलील को कौन कबूल करेगा? मुनाजरा इसको कहते हैं ना, कि बराबर की चीज हो।
आप इस्तेदलाल, आप जिस तरह का तकाजा हमसे करो तो फिर उस तरह का तकाजा हम भी कर सकते हैं, तो आप भी फिर वही चीज हमें दो ना, वो चीज हमें मिलती नहीं है। तो खैर, अब हमने नक्ज को बयान करना है कि नक्ज किसी भी दलील के ऊपर नक्ज किस तरह किया जाता है, उसमें तखल्लुफ की सूरत। एक शख्स, तो उसने कहा जी मिलाद मनाना गुमराही है। हमने कहा क्यों? कहा इसलिए कि ये बिदअत है और हर बिदअत गुमराही है, कैसे? इकतरानी पर। अब हमें दूसरे वाली बात समझ में नहीं आ रही, कौन सी? कि हम कहते हैं कि हर बिदअत गुमराही है, ऐसा नहीं है, और इसमें बिदअत हसना भी शामिल हो तो ये बात सही नहीं, बल्कि क्या है, बिदअत सैया मुराद है, हमारी ये मकसूद है। अब हम उस पर नक्स वारिद किस तरह करते हैं? हम कहते हैं कि जनाब, यानी आपकी बात को अगर माना जाए तो इससे क्या लाजिम आएगा? इस सूरत के अंदर तखल्लुफ लाजिम आएगा। कैसे? इसलिए कि कुरान पर एराब लगाना, कुरान पर एराब लगाना ये बिदअत है, ये सुगरा है, और हर ये क्या इकतरानी पर हो रहा है, कुरान पर एराब लगाना बिदअत है और हर बिदअत गुमराही है, आप वाला कुबरा। ठीक है, अब आप इसका नतीजा निकालो, तो नतीजा क्या निकलेगा? हद औसत बिदअत बिदअत गिरेगा, नतीजा क्या निकलेगा? कुरान पर एराब लगाना गुमराही है, बिदअत है, दलालत है। ठीक, अब ये जो लेकर आए तो ये तो गलत है। अब देखो यहां पर तखल्लुफ लाजिम आ रहा है, कैसे? कि कुरान पर एराब लगाना, कुरान पर एराब लगाना, यहां पर आप देखें तो आपकी दलील मौजूद है कि ये बिदअत है। क्या मौजूद है? दलील आपकी मौजूद है कि इसका बिदअत होना ये क्या है, मौजूद है, लेकिन तखल्लुफ हुक्म है क्या, कि यहां मदलूल नहीं पाया जा रहा, हुक्म नहीं पाया जा रहा कि ये गुमराही भी है, कि कुरान पर एराब लगाना गुमराही है, ऐसा नहीं है, आप भी नहीं मानते। ठीक है, आप भी नहीं मानते कि कुरान पर एराब लगाना ये दलालत है, ये गुमराही है, तो यहां पर दलील पाई गई लेकिन मदलूल हुक्म नहीं पाया गया। ठीक, ये किसकी सूरत हो रही है? ये कयास इकतरानी पर हमने नक्ज वारिद किया है, कुबरा पर। अच्छा, कुबरा पर जरूरी नहीं होता, इसमें मुतलकन दलील होती है, इसमें मुकदमे मुय्यना नहीं होता। दूसरी बात, अब इसी को मैं इजरा भी, थोड़ा मनते का भी इजरा हो जाएगा, अब इसी को मैं कयास इसराई पर लाता हूं, इससे तखल्लुफ ही लाजिम आएगा, तखल्लुफ होगा। वो क्या? अगर ये कैसे इस्तिथनाई की सूरत है, अगर और अगर हर बिदअत गुमराही होती तो कुरान पर एराब लगाना भी गुमराही होता, लेकिन इस्तिथना, ये मुकद्दम ताली हो गया इस्तिथना, लेकिन कुरान पर एराब लगाना नकीज ताली, इस्तिथना नकीज ताली का, लेकिन कुरान पर एराब लगाना ये गुमराही नहीं, नतीजा नकीज मुकद्दम, तो लिहाजा हर बिदअत भी गुमराही नहीं, हर बिदअत भी दलालत नहीं, तो इस वजह से यहां पर भी क्या लाजिम आ रहा है, तखल्लुफ लाजिम आ रहा है, कि देखो दलील पाई जा रही है लेकिन मदलूल नहीं पाया जा रहा, दलील पाई जा रही है कि ये बिदअत है कुरान का एराब, लेकिन मदलूल यानी गुमराही ये यहां पर नहीं पाई जा रही। अब दूसरी सूरत नक्ज की, वो क्या होती है? लुजुम मुहाल। लुजुम मुहाल की मैं आपको एक मिसाल दूं, वो यहां पर नहीं, मैं किसी और एतबार से। लुजुम मुहाल की सूरत ये है कि एक बंदा है, उसका दावा है, जैसे अचानक बीच में ये बात चली कि ना बताना अदम इल्म की दलील है, अगला बंदा ये कहता है कि ना बताना अदम इल्म की दलील है, इसको लेकर अब वो हम इस पर नक्ज़ वारिद करते हैं। वो क्या? कि आपकी ये जो बात है ये हम नहीं मानते। क्यों नहीं मानते? इसलिए कि अगर तुम्हारी बात को माना जाए तो अल्लाह ताला का आलिम ना होना इससे लाजिम आएगा। ये कैसे? इससे सुनाई पर, अगर आपकी बात को माना जाए तो इससे अल्लाह ताला का आलिम ना होना लाजिम आएगा। कैसे? ये उस वाक्य की तरफ इशारा है कि हज़रत आयशा तस्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हा का हार गुम हो गया, लेकिन हुजूर ने नहीं बताया, इससे ये साबित हुआ कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इल्म नहीं था,
तो वहाँ पर बात थी कि ना बताना आदमी इल्म की दलील है। अब उसने ये दावा कायम कर दिया और दलील उस पर कोई दे दी। तो अब हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर इस दलील पर नक्स वारिद करना चाहते हैं, और वो नक्स इस तरह वारिद करेंगे क्या से इस्तेसनाई पर कि अगर आपकी बात को माना जाए। कौन सी बात? के ना बताना आदमी इल्म की दलील होती है, तो अल्लाह ताला ने भी तो नहीं बताया, तो इससे अल्लाह ताला का आलिम ना होना लाजिम आएगा। लेकिन ताली बातिल है, क्या कि अल्लाह ताला आलिम है, अल्लाह ताला का आलिम ना होना बातिल है। नकीज़े ताली तो नतीजा नकीज़े मुकद्दम, आपकी बात भी ठीक नहीं, आपकी बात भी दुरुस्त नहीं। कौन सी? के ना बताना आदमी इल्म की दलील होता है। तो इससे आप देखें तो क्या लाजिम आ रहा है, मुहाल। कैसे? कि अल्लाह ताला का आलिम होना, अल्लाह ताला का आलिम ना होना ये लाजिम आ रहा है, और अल्लाह ताला का आलिम ना होना ये क्या है, या अल्लाह ताला का आलिम ना होना ये मुहाल है, ये नहीं हो सकता। तो आपकी इस बात को अगर माना जाए, तो आपकी इस कुबरा को माना जाए, तो इससे क्या लाजिम आएगा, मुहाल। ठीक, तो ये नक्ज की दो सूरतें हो गई। अब उसके बाद है मुआरजा। मुआरजा के अंदर तीन सूरतें होती हैं मुआरजा की, और ये हमारे यहाँ पढ़ा तो दी जाती हैं लेकिन इसका इजरा नहीं होता, ये बड़ा प्रॉब्लम है मुआरजा का, कि तीनों किस्मों का इजरा नहीं होता। मैं इसको बिल्कुल आसान अल्फाज के साथ आपको बताना चाह रहा हूँ, आप इसको समझिएगा। नंबर एक, एक होता है मुआरजा बिल कल्ब, दूसरा है मुआरजा बिल मिसल, और तीसरा होता है मुआरजा बिल गैर। मुआरजा बिल कल्ब क्या होता है? सबसे पहले मुआरजा होता क्या है? मुआरजा कहते हैं दलील को ना छेड़ना। बाज़ औक़ात मैंने कहा ना कि ऊपर बाज़ औक़ात जो मुद्दई दलील देता है तो उसके पास मुमकिन है इल्म की कमी की वजह से इसके पास उसकी दलील ना हो, लेकिन उसके अपने उस नफ़ी पर जो उसका दावा है उसकी नफ़ी पर इसके पास दलायल होते हैं, है और ऐसा होता है बाज़ औक़ात। बाज़ ज़ीरक नहीं होते, और यह बाज़ औक़ात यह होता है कि वो दलील जिस पैराई के अंदर दे रहा है, जिस फ़न के अंदर दे रहा है, उस फ़न के साथ उसका ताल्लुक नहीं है, वो जानता नहीं है उसको, तो फिर ये क्या करता है, ये उसकी दलील को नहीं छेड़ता, मुझे पता ही नहीं है उसका, तो फिर ये क्या करता है, उसका उसने जो दावा किया उसकी नफ़ी पर इसके पास दलाइल मौजूद होते हैं। तो जिस दावे पर मुद्दई ने दलील दी उसके खिलाफ पर ये शख्स, जिसको हम पहले साइल कह रहे थे, फिर माने हैसियतें इसकी अलग अलग होंगी, फिर नाकिज कहा क्योंकि नक्ज इसने वारिद किया, अब हम इसको कहेंगे मुआरिज क्योंकि मुआरजा अब कर रहा है। तो मुआरजा कैसे होगा? मुआरजा अब इस बात पर होगा कि जिस जो मुद्दई ने दावा दिया उसके खिलाफ पर यह दलील देगा। ठीक, वो दलील कैसे देगा? अब इसकी तीन सूरतें हैं, इसको मुआरजा कहते हैं और इसकी तीन सूरतें हैं। एक होते हैं मुआरजा बिलकल्ब, ये बड़ी मजे की चीज़ है, इसको उर्दू के अंदर आसान अल्फाज के अंदर यूं कह सकते हैं आप पहचान के लिए, कि मुद्दई को कहना जो तुम्हारी दलील वही मेरी दलील, जो तुम्हारी दलील वही मेरी दलील, उसने जिस दलील से इस्तदलाल किया था, कहना कि जो तुमने दलील दिया ना वही मेरी दलील है, उसी दलील को अपनी दलील बना लेना है। कैसे? अब इसकी जरा मिसाल सुनिए। जैसे एक हदीस से पाक, एक शख्स है वो दावा करता है हुज़ूर अलैहिस्सलाम को इल्म गैब नहीं, क्यों जी? कहा इसलिए कि देखो क़यामत के रोज़, एक हदीस है बुखारी के अंदर आखिर बिल्कुल आखिरी सफात के अंदर है, कि क़यामत का दिन होगा और उस वक्त कुछ गिरोह हुजूर के पास आएंगे, तो इतने में बीच में एक पर्दा हाइल हो जाएगा, पर्दा हाइल होने के बाद फिर वो पर्दा उठेगा तो वो जो लोग होंगे उनको दूर कर दिया जाएगा। तो इस पर हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाएंगे कि इनको मेरे पास ले आओ, इनको मेरे पास ले आओ, हुजूर ये फरमाएंगे ये मेरे अपने हैं। इस पर वो जो लोग होंगे ना फरिश्ते इस पर कहेंगे कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नक ला तदरी,
कि या रसूल्ला आप नहीं जानते। इदराक, इदराक का मतलब अटकल पच्चू से, अंदाजे से जानना। तो उन्होंने कहा जी आपको नहीं पता कि ये जो वो लोग तर्जमा करते हैं, आप नहीं जानते कि इन लोगों ने आपके बाद कौन सी बिदअतें घड़ी थी, इस्लाम में कौन कौन सी नई चीज़ें पैदा की थी। ओ बिदअतियों देखो, यहाँ दो बातों का पता चला, एक ये है कि जनाब तुम्हारी बिदअतों का भी यहाँ जिक्र हो गया, और दूसरा यहाँ पर ये है कि जनाब हुजूर को अगर पता होता तो फिर बताना देते, फरिश्ते बता रहे हैं कि जनाब आपको नहीं पता। तो ये दलील लेकर आए कि देखो, यानी अब ये कैसे एक तरह यूं बनेगा, वो ये कि हुजूर अलैहिस्सलाम को या हदीस मैं कैसे इस सुनाई पर लेकर आ जाता हूं, अगर हुजूर को पता होता तो फरिश्ते ऐसा ना कहते या हुजूर बता देते, लेकिन हुजूर ने नहीं बताया, लेकिन फरिश्तों ने ऐसा कहा है। ठीक, तो नतीजा क्या निकलेगा, हुजूर को पता नहीं था, नकीज मुकदम। तो लिहाजा इससे साबित ये हुआ कि हुजूर अलैहिस्सलाम को इल्म नहीं था। अब ये मुद्दई था, उसने दावे पर दलील दी, अब ये सामने वाला मुआरजा कर रहा है अपनी दलील के साथ। अब ये दलील अपनी लाएगा, कौन सी दलील, अब ये एक अलग बात है कि अपनी जो दलील लाएगा वो उसी की दलील को अपना बनाएगा। वो कैसे, वो कहेगा कि जनाब ये सामने वाला कहेगा मैं ये कहता हूं कि तुम्हारी बात ठीक नहीं है, और तुम्हारी बात ठीक नहीं है उस पर दलील यही हदीस जो तुमने बयान की। वो कैसे, उन्होंने कहा इसलिए कि ये बताओ कि क्यामत का दिन आया है, कहा नहीं। अच्छा ये बताओ ये सब कुछ क्यामत का ये जो मंजर बयान हो रहा है ये किसने किया है, हुजूर कर रहे हैं ना, क्यामत नहीं आई, हुजूर सारे मंजर को बयान रहे हैं, कल बरोज़े क्यामत ऐसा ऐसा होगा। तो जो नबी दुनिया में बैठकर क्यामत की बातें आने से पहले ही बयान कर रहे हैं, तो क्या उस नबी को दुनिया वाली बातें वो आखिरत में पता नहीं होंगी। इसके अंदर क्या होता है, मुआरदा बिल कल्ब के अंदर, कि दलील तो वही होती है उसी को, बस इस्तिदलाल करने के अंदर थोड़ा सा फर्क होता है। तो लिहाजा ये इसको कहते हैं मुआरदा बिल कल्ब, कि उसकी दलील को, मुद्दई की दलील को बेआई नहीं अपनी दलील करार देना, लेकिन थोड़ा सा इस्तिदलाल के अंदर फर्क कर डालना। इस तरह की ये इंतहाई दिलचस्प सूरत हाल बनती है कि ये दलालत करती है उस मुआरिज के जहीन होने पर, उसके हाजिर दिमागी पर, कि वो बंदा कितना काबिल है, चालाक है, वो तेज़ है, और इतनी उसकी हाजिर दिमागी है कि उसी की दलील को अपनी दलील बना लिया। दूसरी सूरत होती है मुआरजा बिल मिसल। अच्छा इसके अंदर दो बातें समझें, एक होता है कि जो भी दलील होती है वो दो चीज़ों से मुरक्कब होती है, ये मैं पहले भी बयान कर चुका इल्म मंतिक के अंदर, कि जनाब एक होता है, एक होती है सूरत और एक होता है मादा। कोई भी चीज़ होती है दो चीज़ों से मुरक्कब होती है, इस तरह हमारी दलील जो है ये भी दो चीज़ों से मुरक्कब है, एक होता है, एक सूरत है और एक मादा है। अब जो दलील उसकी है मुद्दई की और मुआरिज की, दोनों की दलीलें अगर सूरतन और मादतन, सूरत का मतलब ये है कि वो किस शक्ल पर आई, किस ज़र्ब पर आई, ठीक, जो शक अशकाल अरबा मैंने बयान की थी, ये उसकी सूरत होती है, और फिर इसी वजह से हम उसको शक्ल भी बोलते हैं। और दूसरे नंबर पर मादा, मादा का मतलब मजमून, मादा का मतलब मजमून। तो अब ये वाली जो मुआरजा बिल कल्ब होता है इसके अंदर मुद्दई की दलील और मुआरज दलील दोनों की दोनों सूरतन और मादतन वो क्या होती हैं, वो एक तरह की होती हैं। क्या होती हैं वो, एक तरह की होती हैं। अब जरा मैं इसको थोड़ा सा मजीद मुआरजा बिल कल्ब को बयान करता हूँ। मसलन उसने कहा कि कैसे इकतरानी पर वो लेकर आया अपनी दलील को, कि जनाब देखो मेरा दावा, अब इसको मैं मुख्तसर कर रहा हूँ, वो कहता है मेरा दावा हदीस से साबित है, हर वो दावा जो हदीस से साबित हो तो वो साबित होता है, लिहाजा मेरा दावा साबित है। अब वो हदीस क्या है, वो हदीस मैं खुद यानी यहाँ कोट कर दी उसने कि वो बुखारी के अंदर हदीस मौजूद है कि हुजूर अलैहिस्सलाम क़यामत का दिन होगा और फिर उसके अंदर हुजूर अलैहिस्सलाम की तरफ कुछ गिरोह आएंगे और वगैरह वगैरह, ये वाली हदीस, ठीक।
तो अब ये क्या से इकतरानी होगी। अब सामने वाला क्या करता है, वो भी यही क्या से इकतरानी करता है। वो क्या कहता है कि जनाब मेरी दलील, मेरी दलील यही वाली हदीस है और मेरा दावा इस हदीस से साबित है जो मुद्दई ने बयान की, और हर वो दावा कि जो हदीस से साबित हो वो साबित होता है, लिहाजा मेरा दावा साबित है। ठीक, तो इस तरह अब उस मुआरजे की क्या होगी, ये मुआरजा बिलकल्ब हो जाएगा। अब है मुआरजा बिल मिसल। मुआरजा बिल मिसल में क्या होता है, इसमें यह होता है कि सूरत तो वही होती है लेकिन मादा मुख्तलिफ होता है, यानी उसी ये दलील जो लाएगा तो ये दलील अलग होगी इसकी, उसकी दलील से जुदा होगी, लेकिन लेकिन क्या होगी, अच्छा दलील अलग होगी लेकिन दोनों की सूरतें एक होंगी। वो अगर क्या से इकतरानी पर लाया तो ये भी क्या से इकतरानी पर, वो इससे सनाई पर है तो ये भी इससे सनाई पर। ठीक है, अब इसकी मैं कोई और मिसाल आपको देता हूं ताकि मिसालें जितनी ज्यादा होंगी तो उस लिहाज से फिर ये समझना उतना ज्यादा आसान हो जाएगा। जैसे मुआरजा बिल मिसल की मिसाल, एक शख्स है वो कहता है नबी करीम अलैहिस्सलाम को कोई इख्तियार नहीं, कोई इख्तियार नहीं, दलील क्या से इकतरानी पर लाया, देखो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने अपने चच्चे को ना बचाया अबू लहब, और जो अपने चच्चा को ना बचा सके वो बे इख्तियार होता है, लिहाजा हुज़ूर अलैहिस्सलाम बे इख्तियार, ये क्या से इकतरानी शक्ल अवल पर। दूसरा मुआरिज़ वो क्या कहता है, सामने वाला वो कहता है कि जनाब नबी करीम अलैहिस्सलाम, मैं आपकी बात ये नहीं मानता कि हुजूर बे इख्तियार है बल्कि हुजूर बा इख्तियार है। वो कैसे, उन्होंने कहा कि हुजूर अलैहिस्सलाम को खजानों की, ज़मीन व आसमान के ख़जानों की चाबियां दी गई हैं, ज़मीन व आसमान के ख़जानों की चाबियां दी गई हैं, और जिसको ख़जानों की चाबियां दी जाएं वो बा इख्तियार होता है, लिहाजा हुज़ूर अलैहिस्सलाम बा इख्तियार है। इसमें अगर आप गौर करें तो उसकी जो दलील थी वो उसका मादा और था, वो चच्चा वगैरह वाला, और इसका जो मादा है वो और है, वो है चाबियां वगैरह। ठीक, ये बुखारी की हदीस की तरफ इशारा है कि हुजूर इरशाद फरमाते हैं उती तो मफाती हा खजाइनिल अर्द, तो ये इस तरफ इसका मादा अलग है उसका मादा अलग है, लेकिन लेकिन ये जो मुआरजा कर रहा है वो किस पर कर रहा है, उसका जो दावा था वो कौन सा दावा था, वो था कि हुजूर जान के पास इख्तियार नहीं, और ये उसका मुआरजा कर रहा है उसके दावे के खिलाफ पर दलील पेश कर रहा है, लेकिन उसकी दलील के शक्लन सूरतन ये क्या है, वो मुत्तहिद है, मादतन इख्तिलाफ है, इस वजह से इसको कहते हैं मुआरजा बिल मिसल। एक होता है मुआरजा बिल गैर, मुआरजा बिल गैर का मतलब ये है कि जनाब वो जिस शक्ल पर दलील को लाया है मुद्दई, मुआरिज की जो दलील है जो शक्ल है वो भी मुख्तलिफ हो, सूरत भी मुख्तलिफ हो, और फिर साथ मादा भी मुख्तलिफ हो। अब इसकी बहुत सारी मिसालें हो सकती हैं, आप खुद बनाएं जितनी आप बना सकते हैं, मैं यहाँ पर बिल्कुल आम फहम थोड़ी सी देता हूँ। अच्छा, इसमें दलील देखो देने वाला वो किसी भी किस्म की दलील दे सकता है, उस पर कलाम भी हो सकता है, ठीक है कलाम हो सकता है तभी तो मुनाजरा होता है, तो इस वजह से मैं बिल्कुल आम फहम देता हूँ, ये मिसाल इस वजह से दे रहा हूँ ताकि इस फन को सिर्फ इन्हीं अकायद के साथ मुतालिक ना कर लिया जाए, कि इसी के साथ ख़ास ना रखा जाए कि जनाब ये सिर्फ इसी के साथ ख़ास है, नहीं बल्कि ये किसी भी तरह की बहस के अंदर, इसके अंदर गुफ्तगू की जा सकती है और ये उसूल वहाँ पर इस्तेमाल किए जा सकते हैं। तो अब वो मुआरजा बिल गैर जो है उसकी मिसाल देता हूँ। मसलन एक शख्स है वो कहता है आज बारिश बरसेगी, दावा है उसका, मुद्दा ही है, दलील क्या है, वो कहते हैं कि इसलिए कि आज दर्जा हरारत 5 सेंटीग्रेड है, 5 सेंटीग्रेड। देखो मैं पहले भी आपको ये बात वाज़े कर चुका हूँ कि सिर्फ सेंटीग्रेड पर बारिशों का दारोमदार नहीं होता, और भी दीगर इसके अवामिल होते हैं, लिहाजा उनका अपना एक पूरा एक सिस्टम है, ठीक है सिर्फ यही चीज़ नहीं होती। तो लेकिन मुद्दा ही है वो किस किस्म का है, ठीक है उसने दलील कायम की कि आज दर्ज हरारत वो कितना 5 तक पहुंच जाएगा, और जब भी दर्ज हरारत 5 तक पहुंचता है तो बारिश बरसती है, लिहाजा आज बारिश बरसेगी, यूँ उसने दलील कायम की। मुआरिज़ वो सामने वाला, अब उसने क्या से इकतरानी बयान किया, अब देखो ये अलग, इसने दलील कायम की और मादा भी अलग लेकर आया और सूरत भी अलग की, वो क्या कि अगर बारिश बरसनी होती, देखो उसके दावे के खिलाफ हो रहा है,
दावा उसका था कि आज बारिश बरसेगी। इसने कहा कि अगर बारिश बरसनी होती, ये कैसे इस्तिस्नाई पर लेकर आए, तो उस वक्त बादल होते। अब इसने ऐप देखी कि जिस टाइम पर वो कह रहा था कि बारिश बरसेगी, उस टाइम पर ये ऐप दिखा रही थी कि जनाब बादल तक नहीं है, वो तो दूर की बात। तो लिहाजा ये कि उसको क्या कहता है, कहते हैं अगर बारिश बरसनी होती तो बादल होते, उस वक्त बादल होते, लेकिन उस वक्त बादल नहीं है, नकीज़े ताली, तो नतीजे नकीज़े मुकद्दम, वो क्या कि आज बारिश नहीं बरसेगी। तो इसको, इसमें आप अगर गौर करें तो वो कैसे इकतरानी पर लेकर आया था, ये कैसे इस्तिस्नाई पर लेकर आया, वो फिर उसका मौजू अलग, उसका जो मादा था वो अलग था और इसका मादा अलग है, इसका बादल वगैरह, उसका टेम्परेचर वगैरह था, तो ये दोनों अलग अलग चीज़ें। बात मुझे उम्मीद है ये बात समझ में आ गई होगी। अब आखिरी बात, जब भी कोई दलील होती है, ठीक, तो दलील के अंदर, दलील दो किस्म की होती है। जहाँ पर भी इल्लत मालूल का इलाका पाया जाता है, वहाँ पर जो दलील होती है वो दो किस्म की होती है, या तो एक को कहते हैं दलीले इन्नी और एक होते हैं के कहते हैं दलीले लिम्नी। दलीले इस्तदलाल जो होता है वो दो हाल से खाली नहीं होता, या तो इल्लत से मालूल की तरफ होता है या मालूल से इल्लत की तरफ होता है, इल्लत से मालूल या मालूल से इल्लत की तरफ। अगर इस्तदलाल इल्लत से मालूल की तरफ हो तो इसको कहते हैं दलीले लिम्मी, और अगर इस्तदलाल मालूल मालूल से इल्लत की तरफ हो तो इसको कहते हैं दलीले इन्नी। अब सबसे पहले इसका इजरा कैसे होगा, इजरा की बात है, इजरा कैसे होगा। सबसे पहले इसके लिए हमने जो काम करना होता है वो ये है कि सबसे पहले आप कोई भी दलील है उसके अंदर आप इल्लत को पहचानें कि इल्लत कहाँ पर है, क्या है इल्लत, मालूल क्या है, इल्लत क्या है। जब आपको ये पता चल जाएगा कि इल्लत क्या है, मालूल क्या है, फिर उसके बाद उस इस्तदलाल को देखेंगे कि इल्लत से मालूल पर है या मालूल से इल्लत पर है, तो फिर आप उससे क्या करेंगे, नतीजा अखज कर लेंगे। मसलन यही वाली मिसाल, पीछे वाली मिसाल ले लेते हैं, कौन सी, कि जिसमें हमने ये बयान किया था कि हुजूर अलैहिस्सलाम बा इख्तियार हैं, और उस पर दलील क्या थी कि नबी करीम अलैहिस्सलाम को ज़मीन के ख़जानों की चाबियां दी गई हैं, और हर वो कि जिसको ज़मीन के ख़जानों की चाबियां दी गई हों वो बा इख्तियार होता है, ये दलील है। इसमें अब आपने गौर करना है कि इल्लत क्या है। अब इल्लत अगर आप तलाश करना चाहेंगे तो आप इसमें गौर करें, एक है आप इस्तदलाल यूं कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि ख़जानों की चाबियां हैं, और दूसरा है इख्तियार होना, इससे उस पर इस्तदलाल किया जा रहा है। बा इख्तियार होना असल के अंदर इल्लत है, और ये जो चाबियां हैं ये मालूल हैं, तो ये जो बा इख्तियार होना है, यहां से अब हम इस्तदलाल किस पर करेंगे, इस पर चाबियों से इस्तदलाल किया जा रहा है बा इख्तियार होने पर, तो अब ये चाबियां मालूल हैं, और ये जो चाबियों से इस बाइख्तियार होने पर ये इस्तदलाल किया जा रहा है, तो लिहाजा ये मालूल से इल्लत की तरफ इस्तदलाल है। तो लिहाजा जब ये मालूल से इल्लत पर इस्तदलाल है तो लिहाजा ये क्या हुआ, दलीले इन्नी, ये क्या हुआ, दलीले इन्नी। अच्छा, अब एक और मिसाल लीजिए, वो कौन सी, वो है, चलो आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह का एक शेर अर्ज करता हूँ। आला हजरत का शेर यह है कि तुमसे खुदा का जहूर, उससे तुम्हारा जहूर, लिम है ये वो इन हुआ, तुम पे करोड़ों दुरूद। यानी इसमें अगर आप गौर करें तो अल्लाह ताला की ज़ात वो इल्लत है जहूर के लिए, और हुजूर अलैहिस्सलाम मालूल है। अब इससे दलाल यूं है, तुमसे खुदा का जहूर, तुमसे मुराद सरकार की जात है और सरकार है मालूल, खुदा का जहूर वो है इल्लत, मालूल से इल्लत की तरफ इससे दलाल है। फिर उससे तुम्हारा जहूर, उससे मुराद खुदा की जात, और तुम्हारा से मुराद सरकार की जात, इल्लत से मालूल की तरफ इससे दलाल, जहूर हो जाहिर होने पर, तो तुमसे खुदा का जहूर, मालूल से इल्लत, उससे तुम्हारा जहूर, इल्लत से मालूल की तरफ इससे दलाल, लिम है ये, लिम है ये, यानी ये जो दूसरा मिसरा, मिसरे के अंदर जो दूसरा जुमला है, लिम है ये, यानी ये दलीले लिम्मी है कि इल्लत से मालूल की तरफ इस्तदलाल, ये दलीले लिम्मी है, और वो इन हुआ, वो
वो जो पहले वाला है कि तुमसे खुदा का जहूर, वो इन हुआ, वो दलील इन्नी है, तुम पे करोड़ों दुरूद। तो दलील जो होती है उसके अंदर इल्लत व मालूल जहां पाया जाता है, तो वहां पर ये दो किस्म की सूरतें बनती हैं, एक को कहते हैं दलीले लिम्मी और एक को कहते हैं दलीले। दूसरे वाला इल्लत से मालूल की तरफ है तो ये क्या है, लिम्मी है, और अगर मालूल से इल्लत की तरफ है तो ये इन्नी है। यानी अच्छा, इसमें क्या होता है, सिर्फ यहां तक बात नहीं होती, बल्कि यूं होता है कि एक शख्स कभी कभी ऐसा होता है दूसरे के मनसब को ले लेता है, इसको कहते हैं गसब। वो वाला गसब नहीं है जो बुरा होता है, ये जो गसब होता है ये बाज जगहों पर दुरुस्त भी होता है, लेकिन मुस्तहसन नहीं है, अच्छा नहीं है कि मनसब गसब जो है वो किया जाए। गसब का मतलब होता है कि अख्जू मनसबिल गैर, गैर के मनसब को लेना, दूसरे को मनसब को ले लेना। मसलन था नाकिल, तो नाकिल का काम सिर्फ ये है कि भाई नकल पेश कर दे, अगले बंदे को दिखा दे कि भाई ये देखो ये है, लेकिन उसने ये काम नहीं किया। उसने क्या किया, उसने कहा कि वो साबित करना शुरू हो गया, उसने कहा उसमें जो लिखा है वो बिल्कुल ठीक लिखा है, ये जो बिल्कुल ठीक लिखा है ये जो किसी ने कहा है ना, तो अब ये वाला क्या कर, वो क्या कर रहा है, अब वो था तो नाकिल, लेकिन अब उसने मुद्दई के मनसब को ले लिया, तो लिहाजा उस पर अहकाम वही जारी होंगे। अब मुनाजरे में होता क्या है, ये नहीं कि जनाब ये तीन सवाल, अच्छा तीन सवालों में से कोई भी सवाल किया जा सकता है, मना भी किया जा सकता है, नक्स भी किया जा सकता है, मुआवजा भी किया जा सकता है, लेकिन फिर क्या होगा कि जब ये शख्स किसी पर मुआवजा करता है तो मुआवजा पर जो इसने दलील कायम की है आगे से वो शख्स भी उस पर गुफ्तगू कर सकता है, तो फिर ये मनसब तब्दील हो जाएंगे, पहले जो मुद्दई था, अब ऐसा भी हो सकता है कि जब इसकी दलील की बात आएगी ना, इसकी दलील कि इसने अपनी दलील दी, तो फिर सामने वाला साइल बन जाएगा, और ये मुअल्लिल, मुअल्लिल भी इसको कहते हैं, मुद्दई भी कहते हैं, वगैरह वगैरह, ठीक, मुस्तदिल भी कहते हैं, तो ये अलग अलग इसकी सूरतें होती हैं। तो जैसे जैसे ये दलील जिसकी होगी उस लिहाज से वो मुद्दई होगा, सामने वाला उसका साइल बन जाएगा, सामने वाला माने मुआरिज और नाकिस बन जाएगा। तो ये इस तरह सिलसिला चलता रहेगा, ये नहीं कि एक मुद्दई है तो अब आखिर तक मुद्दई है, हाँ मुद्दई वो रहेगा लेकिन उसी दावे के लिहाज से, ठीक है, लेकिन जैसे जैसे इसने दलील दी या इस एतबार से गुफ्तगू होगी, तो इस तरह की जैसे जैसे गुफ्तगू आगे बढ़ती जाएगी तो ये सिलसिला चलता रहेगा, कोई मुआरिज बन जाएगा तो कोई फिर जो है वो मुद्दई बन जाएगा, तो फिर ये इस तरह आगे पीछे सिलसिला होता रहेगा। तो इसको कहते हैं इल्मे मुनाजरा। तो मुझे उम्मीद है ये बात आपको समझ आ गई होगी। आज का ये कोर्स यहीं पर हम ख़त्म करते हैं, फिर इंशाल्लाह मौका मिला या कोई छुट्टियों का सिलसिला या जैसे भी मौका मिला तो इंशाल्लाह दीगर किसी फ़न के ऊपर हम कोर्स करेंगे। अल्लाह ताला हमारी हाज़िरी को कबूल फ़रमाए, आमीन बिजाह नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।